हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एनएस द ब्यूटी। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कि हम घर पे ही कंडीशनर कैसे बनाएंगे जो कि बिल्कुल हर्बल है और ऑर्गेनिक है, होममेड है। तो ये इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, तो ये आपके बालों को कंडीशन करने में बहुत ही अच्छा काम करेंगे और कोई नुकसान नहीं पहुँचाएंगे आपके बालों को। तो हम ये देखेंगे। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा कि आगे आपको वीडियोस मिलते रहें, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। चलिए हम देखते हैं। यहाँ पे मैंने बाउल में ले लिया है एलोवेरा जेल। आप चाहें तो फ्रेश एलोवेरा भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने रेडीमेड लिया है। ये मैंने ले लिया है 1 स्पून। अब मैं इसमें ले रही हूँ ग्लिसरीन। ग्लिसरीन भी हम लेंगे 1 स्पून। ग्लिसरीन जो है हमारे बालों को बहुत ही अच्छा नरिश करेगा, कंडीशन करेगा। इसमें मैं नेक्स्ट डाल रही हूँ रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल। ये मैंने ले लिया है 4 ड्रॉप। रोज़मेरी जो है बालों को ग्रोथ भी अच्छा देता है, शाइनी भी करता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ग्रीन टी। ग्रीन टी आप बस ग्रीन टी जो होता है पानी में बॉयल कर लें और उससे आपका ग्रीन टी तैयार है। ये मैंने ले लिया है 1 स्पून। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप ग्रीन टी नहीं डालना चाहते तो ये ऑप्शनल है, आप न डालें, लेकिन ग्रीन टी आपके बालों को शाइनी बनाता है और हेयर ग्रोथ में भी बहुत हेल्प करता है। इस तरह से आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आपका जो कंडीशनर है वो तैयार हो चुका है। लगाने का तरीका ये है कि आप इसको शैम्पू करने से पहले भी लगा सकते हैं। लगा के 30 मिनट्स तक रखें एंड देन शैम्पू कर लें, और आप चाहें तो शैम्पू करने के बाद भी आप इसको लगा लें और उसके बाद फिर वॉश कर लें। ये आपके बालों को इंस्टेंटली कंडीशन करेगा और इसमें कोई भी हार्श केमिकल नहीं है, कुछ नहीं है। आप इसको बना के आराम से 10 दिन के लिए रख सकते हैं। आप चाहें तो फ्रेश बनाएं, चाहें तो आप 10 डेज़ के लिए स्टोर कर लें और इसको आप रखें और इसको बना के। ये बहुत ही अच्छा कंडीशनर का काम करेगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको इसका रिज़ल्ट बहुत ही अमेजिंग मिलेगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे भी बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके लिए ये कैसा रहा। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, और प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फ्रेंड्स, मेरे और भी वीडियोस हैं जो आप चेक कर लें।